सिक्के वाले दो सवाल पूछेंगे दरोगा के, एक मैं करवाऊंगा एक आप करेगा। 1 रुपया, 2 रुपया, 10 रुपया के सिक्के हैं। सिक्कों का मूल्य है 1560 रुपए। सभी मूल्य वर्ग के सिक्कों की संख्या समान है। सिक्कों की जो संख्या है समान है, इक्वल क्वांटिटी में है सिक्के। आपसे पूछा बक्से में 10 रुपए के सिक्कों की कुल संख्या। अब 1 रुपए का एक सिक्का होगा तो वैल्यू कितनी बनेगी 1 रुपया। 2 रुपया का एक सिक्का होगा वैल्यू कितनी बनेगी 2 रुपया। 10 रुपए का एक सिक्का होगा वैल्यू कितनी बनेगी 10 रुपया। टोटल वैल्यू बनी 10 2 12 1 13। टोटल वैल्यू 13 बनी। सवाल के अकॉर्डिंग टोटल सिक्कों की कीमत है 1560 रुपए। कितने गुना? 13 कम 13, 13 दूनी 26, 120 गुना। 10 रुपए के सिक्के 1 यूनिट। 1 यूनिट की वैल्यू क्या आ गई 120। बी ऑप्शन आंसर। बहुत बेसिक घटिया टुच्चा सवाल, एक आप करेंगे।